ओरमांझी। ये है पार्किंग एरिया। ये सुतूर मोर। टाइगर सो रहा है यहाँ पर। जयकाल केज में वो देखो क्रोकोडाइल हैना बियर। ये है सांभर। अब हम लोग चले हैं समाप्ति की ओर। दरियाई घोड़ा, लेकिन दरियाई घोड़ा सब घुसा हुआ है पानी में। घड़ियाल, घड़ियाल देखने चले। अरे साला, यहाँ तो खतरनाक घड़ियाल है। ढेरी है ना बच्चा लोग इसलिए। ये है लंगूर।